धनबाद एसडीएम सुरेंद्र कुमार के समक्ष आज त्रिपक्षीय वार्ता के बाद कुसुंडा 7 नंबर कोल डंप में मैनुअल लोडिंग कार्य चालू किया गया। लोडिंग स्थल पर कांग्रेस के शहीदा कमर और जेएमएम के मुकेश सिंह एवं केंदुआडी पुलिस की उपस्थिति में कार्य को चालू किया गया। कुसुंडा एरिया 7 में लोडिंग कार्य को लेकर दो गुट कई दिनों से आमने सामने थे, जिसके बाद जिला कांग्रेस लेबर सेल के महामंत्री भगवान राम ने मंगलवार को अपनी मांगों को लेकर कुसुंडा एरिया 7 के काटा घर के समीप अनिश्चित धरना पर बैठ गए थे। एवं वहीं कांग्रेस के शहीदा कमर ने बताया कि लोडिंग कार्य चालू होने से यहां के मजदूरों को अपना हक मिलेगा। उन्होंने धनबाद एसडीएम के समक्ष त्रिपक्षीय वार्ता को सफल बताया। वहीं जेएमएम के मुकेश सिंह ने भी कहा कि एक तो कोरोना काल, दूसरी ओर मजदूरों के समक्ष भूखमरी की स्थिति उत्पन्न हो रही थी। कार्य चालू होने से मजदूरों में खुशी है। कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, शहीदा कमल जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, शहीदा कमल जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, झारखंड सरकार के मुख्यमंत्री जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, हेमंत सोरेन जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, देश भैया जिंदाबाद जिंदाबाद। कांग्रेस जेएमएम ये लोग आपस में हम लोग को ऐसा पहल, हम लोग की शांति पहल की है, जिससे कि कांग्रेस का भी लोग को काम मिला, जेएमएम का भी लोग को काम मिला और बीजेपी का भी रहे थे। इसमें वाला शहीदा कमर कांग्रेस का है, हमारा अध्यक्ष रमेश, हमारे विनोद पांडे जी जो जेएमएम के महासचिव उत्तराखंड का, एसडीएम साहब के यहाँ उसमें 1 रेशियो में हम लोग काम मिला। इसके लिए सभी लोग खुश हैं, सभी एक है, मजदूर एक का जिंदा है। कुछ दिन काम चलता है, फिर कुछ दिन बंद हो जाता है। आखिर कारण क्या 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 सहमति नहीं बन पाती? एसडीएम कार्यालय में क्या सहमति बनी है? देखिए, सबसे पहले तो जो काम रुका हुआ था उसमें गठबंधन की सरकार, जेएमएम मुकेश सिंह जी, कांग्रेस की अध्यक्षता हम अशोक जी और जितने भी लोकल रिंकी जी हैं, जितने भी लोग हैं, आज हम लोग ने एक निष्कर्ष पे आए हैं कि जिस तरह से 44 वो लोग का चलता था, उस तरह से हम लोग की भी मांग है कि हर 5 पे हम लोग की भी चलेगी, उस 5 से भी हम लोग की एक जाएगी और लोकल एंड बिहार के दोनों मिला करके हम लोग की जाएगी। जहाँ की मजदूरों का जो काम रुका हुआ था, हम लोग की यही प्लानिंग्स थी कि मजदूर को अपना हक मिले और जो काम रुके हुए हैं, जो गरीबी की हालत पे आ जाए, वो काम चालू हो करके ये लोग अपना काम शुरू करें, अपना रोजगार इन लोगों को मिले। और हमारी एसडीएम से और भी एक मांग है, वो भी बोले हैं कि 1 महीना के अंदर वो मांग भी हम लोग, मुकेश जी और मेरे अध्यक्षता में ये काम पूरी हो जाए। तो मांग ये है कि हम लोग का दंगल बढ़ाया जाए और हमारी जो लेबर्स और कार्यकर्ता है जेएमएम के और कांग्रेस के, उन लोगों का गाड़ी बढ़ाया जाए, दंगल बढ़ाया जाए। इसको मद्देनजर रखते हुए एसडीएम साहब ने हम लोग को विश्वास दिलाया है कि 1 महीना के अंदर, 1.5 महीना के अंदर वो काम भी हम लोग का पूरा होगा। देखा गया है कि यहाँ पर काफ़ी लोग मजदूर बेरोजगार हैं। एक अच्छी पहल करने के बाद ये रोजगार मिला। आगे इस पर आप क्या दिशा निर्देश देना चाहिए? जी देखिए, मजदूर के हित में मैं शुरू से ही कांग्रेस के दादा दुबे का नाम लेना चाहूँगी, जो इस बस्ती में लाइट हम लोग ने दिलवाई थी 2011 में, 2010 में, और इस बार अब हम लोग आए हैं बिकॉज दादा दुबे अभी अस्वस्थ है, तो हम लोग आए हैं और हम लोग चाहते हैं कि जो हक मजदूर का होना चाहिए, जो मिलना चाहिए, वो हम लोग पूरा दिला के रहेंगे इस बार जेएमएम और कांग्रेस की गठबंधन से।